अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा नाम है उस्मान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी या डॉक्टर, और मैं अपने तमाम व्यूअर्स को अपने मेडिकल चैनल पर वेलकम करता हूँ। व्यूअर्स, आज का मेरा टॉपिक ब्रोफाइल डी सिरप के हवाले से, जिसका इस्तेमाल हम बच्चों और बड़ों के लिए खुश्क खांसी, बलगमी खांसी और मौसम की तब्दीली की वजह से जिन लोगों को एलर्जी वाली खांसी आती है उनके लिए व्यूअर्स ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। वीवर्स, आज मैं आपको प्रोफाइल डी सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्रोफाइल डी सिरप को यूज़ करने से पहले मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देख लें, ताकि प्रोफाइल डी सिरप का गलत इस्तेमाल करने से या ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको या आपके मरीज़ को या आपके बच्चों को कोई नुकसान ना हो। तो चलिए वीवर्स, जानते हैं प्रोफाइल डी सिरप के बेनिफिट। वीडियो की तफसील जानने से पहले आप दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी या डॉक्टर सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी नए आने वाली मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। वीवर्स, ब्रोफाइल डी सिरप, जिसे पाकिस्तान की एक नेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टैनले फार्मास्यूटिकल तैयार कर रही है। ब्रोफाइल डी सिरप की कंपोजिशन एसिफाइलिन पेपराजीन है। ब्रोफाइल डी सिरप आपको और अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर्स, फार्मेसी से बआसानी मिल जाएगा। ब्रोफाइल डी 120 ml की बोतल में आता है और इस सिरप की कीमत सिर्फ 85 रुपीज़ है। वीवर्स, अब बात करते हैं ब्रोफाइल डी सिरप के बेनिफिट यानी फ़ायदों की। तो इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों और बड़ों के लिए खांसी में बहुत मुफीद है। वो तमाम लोग जिन्हें मौसम की तब्दीली की वजह से खांसी आती है, वो तमाम लोग इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों को बलगमी खांसी आती है या चेस्ट, छाती पे बलगम की वजह से जिन लोगों का सांस फूलता है, चलने फिरने से सांस फूलता है, या वो लोग जो सिगरेट नोशी करते हैं और सिगरेट पीने की वजह से उनकी छाती पर बलगम हो जाती है, चलने फिरने में मुश्किल होती है, सांस फूलता है, तो उन तमाम मरीज़ों के लिए ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। इसके अलावा जिन लोगों को खुश्क खांसी आती है और ख़ुसूसन रात के वक्त में खांसी तंग करती है, तो आप उन तमाम मरीज़ों को ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल खुश्क खांसी और एलर्जी वाली खांसी के अलावा बलगमी खांसी में इस्तेमाल करवा सकते हैं। इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों में भी खुश्क खांसी, बलगमी खांसी में बहुत मुफीद है। ब्रोफाइल डी खुश्क और बलगमी खांसी को जड़ से ख़त्म करता है। इसके अलावा ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल आमला ख़वातीन भी कर सकती हैं, क्योंकि यह एक प्रेगनेंसी सेफ सिरप है। तो वीवर्स, ये थे ब्रोफाइल डी सिरप के बेनिफिट। अब बात करते हैं ब्रोफाइल डी सिरप के यूजेस यानी इस्तेमाल की। तो इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों के लिए 2.5 ml से 5 ml यानी आधा चम्मच से 1 चम्मच दिन में 1 से 2 बार। बड़ों के लिए ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल 5 ml के 2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार, या डॉक्टर की हिदायत पर आप ब्रोफाइल डी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। वीवर्स, अब बात करते हैं ब्रोफाइल डी सिरप के साइड इफ़ेक्ट की। तो इस सिरप के इस्तेमाल से डाइजीनेस यानी चक्कर आ सकते हैं, हेडेक सर दर्द कर सकता है, लूज ऑफ एपिटाइट भूख की कमी हो सकती है, ड्राई माउथ और मुंह खुश्क हो सकता है। अगर इस दवा के इस्तेमाल से इस तरह की कोई भी कंडीशन हो तो इस दवा को छोड़कर अपने डॉक्टर से रुजू करें। तो व्यूअर्स, ये थे ब्रोफाइल डी सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो ब्रोफाइल डी सिरप के हवाले से अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें, और मेरे इस यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी डॉक्टर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने अजीज़ दोस्तों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।